So, you are welcome to this very important press conference, wherein we will be giving you the press statement and the declaration, Hyderabad declaration, which we are calling about, for the whole proceedings, whatever has happened within the last 3 days. आप लोगों का हम इस्तकबाल करते हैं. The proceedings is, yes, it will be completing. This is the penultimate session. Now it will be completed a grand. In fact, this will be one of the biggest congregation of the people in the night. But right now, our 3 days executive committee and the meetings have been completed. On my right side, we have the Honorable Secretary, Hazrat Maulana Khalid Saifullah Sahab. Next to him is Maulana Umrain Sahab, who is also one of the secretaries. And then another secretary, Mr. Zafar Yab Jilani. And then we have our sister, Dr. Asma Zahra, who is heading the women wing. And on my left, extreme left, is Mr. Rahimuddin Ansari Maulana Sahib, who was the secretary of this reception committee, who has been wonderfully organizing the whole thing. And on my extreme right, you know, I don't need to introduce him. He is the darling of Hyderabad and the darling of the country. First is Maulana Bhai Asaduddin Owaisi Sahib. On next to him, to left of him, is another very important personality, Maulana Dr. Yasin Usmani Sahab. So over to Umrain Sahab, who would be declaring this in Urdu, and then I will be telling in English, and then open to the question answer. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. آپ تمام صحافی حضرات کا استقبال ہے اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو 26th اجلاس سرزمین حیدرآباد پر منعقد ہوا اور جس کی میٹنگ آج اختتام کو پہنچی ہے اور انشاءاللہ آج بعد نماز مغرب ایک بڑا اجلاس تحفظ شریعت اور اصلاح معاشرہ کے عنوان سے ہوگا اور اسی پر اس 3 روزہ اجلاس کا اختتام ہوگا. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے جو باتیں طے کی ہیں پریس نوٹ کی شکل میں, اسے میں آپ تمام حضرات کے سامنے پڑھ کر سنا رہا ہوں. آج مورخہ 9-11 فروری 2018 آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا 26th سہ روزہ اجلاس ملک کے تاریخی شہر حیدرآباد کے آڈیٹوریم سالار ملت میں صدر بورڈ حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی دامت برکاتہم کی صدارت میں منعقد ہوا, جس میں ملک بھر سے 400 سے زائد ارباب فکر و نظر, علماء, ماہرین قانون اور سیاسی اور سماجی اہم شخصیتوں نے شرکت کی اور قانون شریعت کے تحفظ و بقا کے مختلف گوشوں پر تبادلہ خیال کرنے کے بعد طے کیا. بابری مسجد شاعر دین میں سے ہے اور مسلمان اس سے کسی طرح بھی دستبردار نہیں ہو سکتا. ماضی میں بورڈ نے بابری مسجد کے متعلق جو قراردادیں منظور کی ہیں, بورڈ دوبارہ ان کا اعادہ کرتا ہے کہ بابری مسجد مسجد تھی, مسجد ہے اور قیامت تک مسجد رہے گی. مسجد کو شہید کر دینے سے مسجد کی حیثیت ختم نہیں ہوتی. شرعی طور پر مسجد کی اراضی کو نہ فروخت کیا جا سکتا ہے اور نہ کسی فرد و جماعت کو تحفے میں دیا جا سکتا ہے. اس لیے کسی شک اور تذبذب کے بغیر مسجد کی حقیقت کے لیے جد و جہد جاری رہے گی اور سپریم کورٹ میں جو مقدمہ چل رہا ہے, بورڈ پوری طاقت و توانائی اور تیاری کے ساتھ ماہر وکلا کے ذریعے اس مقدمے کی پیروی کر رہا ہے اور کرتا رہے گا انشاءاللہ الرحمن. ہمیں اللہ کی ذات سے امید رکھنی چاہیے کہ سپریم کورٹ حقیقت حال کو سمجھے گی اور اس مقدمے میں بورڈ اور مسلمانوں کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ.
दूसरी बात, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पूरे मुल्क में जारी इस्लाह मुआशरा की तहरीक को कद्र की निगाह से देखता है और इस सिलसिले में की जाने वाली कोशिशों की तहसीन करता है। इजलास में तय किया गया है कि मुल्क के मुख्तलिफ सूबों में रियासती सतह की कमेटियाँ तश्कील दी जाएँ और मकामी ज़िली कन्वीनर्स भी बनाए जाएँ और उनको मरकजी इस्लाह मुआशरा कमेटी से जोड़ दिया जाए। तलाक सलासा से मुतालिक मरकजी हुकूमत के मुजवजा बिल पर सख्त रद्द अमल का इजहार इस इजलास में किया गया और इजलास का ये एहसास रहा कि यह मुस्लिम खवातीन के लिए दुश्वारियाँ पैदा करने वाला है। यह बिल शरीयत और आईन हिंद से टकराने वाला है। इस बिल को राज्यसभा में रोकने की जो तदबीरें इख्तियार की जा रही हैं उनको तसलसल के साथ जारी रखा जाए। इजलास का ये भी एहसास रहा कि इस सिलसिले में वसी पैमाने पर बेदारी मुहिम चलाई जाए और साथ ही अपोजिशन पार्टियों से रबता मजबूत किया जाए कि वो राज्यसभा में इस बिल को रोकने की कोशिश करें। इस बात पर भी जोर दिया गया कि ख्वातीन में दीनी शऊर बेदार करने के लिए ख्वातीन के इज्तिमाआत तसलसल के साथ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में किए जाएं। इस इजलास में बोर्ड की तमाम कमेटियों की कारकर्दगी रिपोर्ट पर इत्मीनान का इजहार किया गया और आइंदा के लिए लाहे अमल भी बनाया गया। गुज़िश्ता इजलास कलकत्ता के बाद जिन अरबाब फिक्र नज़र और दानिश्वरान कौम मिल्लत की रहलत हुई है उनके सानिए इर्तिहाल पर इजहार ताज़ियत किया गया और उनकी बुलंदी दरजात के लिए दुआ की गई और पसमानदगान से इजहार ताज़ियत किया गया। इस मौके पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मोहतरम हज़रत मौलाना मोहम्मद राबे हसनी नदवी दामत बरकातहुम ने अपने खसूसी खिताब में फरमाया कि इस्लाम के मजहबी कवानीन अल्लाह ताला की किताब कुरान और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से माखूज हैं। इस तरह वह आसमानी हिदायत हैं और इसकी बिना पर नाकाबिल तगैर और नाकाबिल तनसीख हैं। इसकी वजह से मुसलमानों के लिए इसमें किसी तरह की तरमीम करना या तरमीम का मशवरा देना काबिल कबूल नहीं है और हिंदुस्तान के दस्तूर के सेकुलर होने के बिना पर उनको इस बात का हक हासिल है कि अपने मजहब के मुताबिक अमल करें और इसमें किसी की मुदाखलत को कबूल न करें। मौजूदा हालात में बोर्ड अपनी तवज्जो उमूर ज़ैल पर मरकूज करता रहेगा। इस्लाह मुआशरा में ख़वातीन के हकूक़ की अदायगी और उनके साथ हुस्न सलूक, तलाक से हत्तल वसा बचने और मुतल्लका औरतों के बारे में उनके ख़ानदान की जिम्मेदारियों को अदा करने पर खुसूसी तौर पर तवज्जो दिलाई जाएगी। एक तो तलाक के मसले में जिस पर हुकूमत मुसलमानों पर पाबंदी आयद कर रही है, दूसरा मसला बाबरी मस्जिद का मुकदमा जिसमें बोर्ड इसकी बहाली के मामले में अपनी कोशिशें कर रहा है, तीसरा मसला मुसलमानों को शरीयत के अहकाम समझाने का है। मुसलमानों का पर्सनल लॉ चूँकि मजहबी हैसियत रखता है, इस तरह जब इबादत की अदायगी के लिए इसके तरीके और अहकाम मालूम करना होता है, इसी लिहाज से हमको निकाह और तलाक और मीरास और दीगर अहकाम को जानने और उसके मुताबिक अमल करने की ज़रूरत है। लिहाजा बोर्ड शरीयत के मसाइल और अहकाम से लोगों को रोशनास कराने की मुहिम भी चलाएगा। जनरल सेक्रेटरी बोर्ड हज़रत मौलाना मोहम्मद वली साहब रहमानी ने जनरल सेक्रेटरी रिपोर्ट में तफसील से गुज़िश्ता इजलास से अब तक की कारकर्दगी और पेशरफ्त बयान फरमाई और ये पैगाम दिया कि हमारी असल ताकत मिल्लत का इत्तेहाद है। अगर हमने अपने आप को इंतशार से महफूज नहीं रखा और मुश्तरक मकासद के लिए मिलजुल कर काम करने की कोशिश नहीं की तो हमारे लिए इस मुल्क में एक बाइज्जत कौम की हैसियत से बाकी रहना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मौजूदा आलमी और ख़ास कर मुल्की हालात के पस मंज़र में इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हम हर कीमत पर मिल्लत के इत्तेहाद को बाकी रखें, इख्तलाफी मसाइल में एतदाल का रास्ता अख्तियार करें और अपनी ज़बान व कलम को उम्मत के दरमियान इफ्तराक व इंतशार का ज़रिया न बनाएं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ये 26वां इजलास आम हज़रत सदर मोहतरम की दुआ पर बहुस्न खूबी इख्तिताम पज़ीर हुआ। अब वर्किंग कमेटी के मेंबर जनाब कमाल फारूकी साहब इस प्रेस नोट को अंग्रेजी में पढ़कर सुना रहे हैं। दिस इज द इंग्लिश वर्जन व्हाट एक्चुअली हैज बीन सेड बाय अवर ऑनरेबल सेक्रेटरी। प्रेस स्टेटमेंट टुडे 11th फरवरी 2018
The 26th plenary of the All India Muslim Personal Law Board concluded in the historic city of Hyderabad at Salar-e Millat Auditorium in Kanchanbagh. President of All India Muslim Personal Law Board, Hazrat Maulana Rabe Hasan Nadvi Sahib, presided over the meet, which was attended by 400 members, special invitees from different spheres of life, which included ulamas, intellectuals, social and political personalities from all over the country. The meet discussed and decided to protect the Islamic Sharia. It was decided. Number one, Babri Masjid is an essential part of faith in Islam, and Muslims can never abdicate the masjid, nor they can exchange land for masjid or gift the masjid land. Babri Masjid is a masjid and it shall remain a masjid till eternity. By demolishing Babri Masjid, it never loses its identity as a masjid. And according to Sharia, it always remains a masjid. Without any doubt, we make it clear that the struggle of reconstruction of Babri Masjid continues, and that the appeal of the Supreme Court is being fought rigorously with all the resources available at the disposal of the board. The country's topmost lawyers are appearing for and on behalf of All India Muslim Personal Law Board and the Muslims, and we believe that the Almighty Allah will make us successful in Supreme Court, inshallah and ameen. The All India Muslim Personal Law Board fully supports and endorses the reform movement launched by the board, and it is also decided that the statewide committees and district level committees will be formed. These will be under the aegis of the central body. Next, the Talaq-e-Bidat bill moved by the central government is anti-women. It will create more difficulties for the women. It is against Sharia and it is against the Constitution of India. The efforts made by the board will continue to stop this bill in the Rajya Sabha. The board will start a countrywide awareness campaign against this bill and will also coordinate with the opposition parties which are opposing this bill. Countrywide women's empowerment meeting will be continuously held. Next, in the plenary, various committees' reports were discussed and the members present expressed their satisfaction on their working of the board. Next, after the last plenary session at Calcutta, many esteemed members of the board passed away. The president of the board offered his condolence and made dua maghfirat for the departed soul, which was joined by all the members present over there. On this occasion, the president of the board, in his presidential address, said, "The Islamic laws are based on Holy Quran and Sunnah of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. The Muslims will not accept any amendment or any proposal for amendment in the Sharia laws. India is a secular democratic country which allows the Muslims and other communities to practice their religion according to their religious laws, custom and faith. In the present circumstances, the board will focus its energies on Islah-e-Ma'asha, means social reform movement, for empowerment and implementation of the rights of Muslim women, to ensure that every reconciliatory step is to be taken to protect the sanctity of the marriage, to ensure that all steps are taken so that the rights of Muslim women divorcees are taken care by their families. Next, the board will take up campaigns to create awareness among the masses and in particular among the Muslims as how the present government under the garb of Talaq bill wants to put restriction on the Muslims. On Babri Masjid case, the board is taking every legal step for the reconstruction of the masjid. To create awareness and understanding of the Sharia, the board will start a countrywide campaign for this purpose, so that the Muslims are made to understand about nikah, talaq, inheritance, and how everything should be done according to the Sharia laws. Lastly, the General Secretary of the Board, Maulana Hazrat Maulana Wali Rahmani Sahab, presented the General Secretary's report and gave a message that the real strength of the community lies in the unity. The real strength of the community lies in its unity. We have to save ourselves from disunity so that we remain as an honorable community of the country. The present environment in the country reminds us
This is very important. The present environment in the country reminds us that at all costs, we must remain united, ignore our minor differences, and adopt the path of moderation. And through our writings, words, and deeds, we must create a unity and peace in the country. The 26th plenary concluded with the dua of All India Muslim Personal Law Board President. Thank you. I would request you that the floor is open, but we will take limited questions, and please ensure that you do not repeat the question which was asked earlier by one of your colleagues. Now let us start with our woman first. And okay, Sakshi, go ahead. Mic now up. Oh, that's fine. There's a very major decision that has been taken by the board about Salman Nadvi. Can you please clarify on what had happened, what kind of discussions happened, and finally what decision was taken against Salman Nadvi? Yes, Salman ke bare mein. Kya discussion hui? Kis tarah se unhone apni baat rakhi? Board ne unko kya bola? Thoda batayega sir. In English or in English? If others cannot follow, then I should speak in English. This is our working committee ki meeting. The working committee ki meeting was 9 tarikh ko thi. Usme kuch memorand ne bataya jab Babri Masjid ka masla aaya ki hamare ek member ye bayan de rahe TV par ki Babri Masjid ko kahin shift kiya ja sakta hai. इसका मतलब बाबरी मस्जिद से अपना क्लेम ख़त्म किया जाए. इस पर गुफ्तगू जो है ये कहा गया कि अगर वो मेम्बर आगे चूँकि आने वाले हैं अगर उनके सामने ही गुफ्तगू की जाए. थोड़ा दूसरा इशू टेकअप कर लिया गया ट्रिपल डाइवोर्स के बिल के बारे में, ट्रिपल मैरिज बिल के बारे में, और मैरिज बिल के ऊपर गुफ्तगू चल रही थी. उतने में वो मेम्बर आ गए, तो जब वो आ गए तब उसके बाद वो इशू ख़त्म होने के बाद उसको टेकअप किया गया. मेम्बरान ने वो रेजोल्यूशन बोर्ड के पढ़कर सुनाए जो 1990 और 93 में पास हुए थे. उसकी लैंग्वेज में साफ लिखा हुआ है कि ज़मीन मस्जिद की ना तो किसी को सेल किया सकती है, ना ट्रांसफ़र किया सकती है, ना एक्सचेंज किया सकती है, ना गिफ्ट किया सकती है, और ना ही मस्जिद कहीं पर शिफ्ट किया सकती. ये दोनों रेजोल्यूशन, और ये रेजोल्यूशन उस वक्त पास हुए थे जब हमारे फाउंडर जनरल सेक्रेटरी 1990 में मौलाना मिनतुल्ला रहमानी साहब उसके जनरल सेक्रेटरी थे, और हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट काजी मुजाहिदुलस्लाम कासमी साहब उस वक्त सेक्रेटरी थे, और मौलाना अली मियां साहब उस वक्त प्रेसिडेंट थे. तो हम लोग सब जितने इस वक्त बोर्ड के मेम्बरान हैं वो सब ये मानते हैं कि ये हस्तियाँ, ये शख्सियतें हैं हिंदुस्तान में, इनके बाद अभी कोई इनसे बड़े आलम दीन नहीं पैदा हुए. हम लोग सब उनके तरीके से या तो शागिर्द हैं या उनके फॉलोअर हैं. तो इसके बाद फिर मेम्बरान ने ये कहा कि चूँकि सलमान नदवी साहब इसके ख़िलाफ़ बयान दे रहे हैं और बोर्ड के बाहर दे रहे हैं, बोर्ड के अंदर कोई इख्तलाफ करता है तो इख्तलाफ सुना जा सकता है, लेकिन बोर्ड के बाहर मुस्तकिल कैंपेन कर रहे हैं, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए. ये कई मेम्बरान ने जब इस तरह की बात कही तो सलमान नदवी साहब से कहा गया, जनरल सेक्रेटरी साहब ने हमारे कहा कि आप इस सिलसिले में अपना वो बयान बताएं जो आपने या कोई प्रपोज़ल लाए हो तो बताएं. उन्होंने अपनी तकरीर शुरू की और कुछ दो एक मेम्बरों पर इल्ज़ाम लगाए. उनकी तकरीर सुनी गई, तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा वो बोलते रहे, बीच बीच में इंटरप्शन भी हुआ. उनसे कहा गया कि इस इशू पर आइए, तो उन्होंने कहा कि हम बोर्ड की इस तजावीज़ से एग्री नहीं करते आज की तारीख में, और उन्होंने अपने हवाला दिया कुछ अपने उस वजह का क्यों नहीं एग्री करते. फिर मेम्बरान ने कहा कि हम बोर्ड का स्टैंड है ये. हमारे कुछ मेम्बरान ने उनको समझाने की कोशिश की और कहा कि आप बोर्ड के अंदर जो चाहें इख्तलाफ करें, लेकिन जब बोर्ड का स्टैंड है और मुत्तफ़िका स्टैंड है तो आप बोर्ड के बाहर इससे इख्तलाफ नहीं कर सकते. अगर आप मेम्बर हैं तो या तो आप मेम्बरशिप से अपने आप का रायदगी इख्तियार कर लें, और वरना भी आप बोर्ड के स्टैंड को आपको मानना पड़े. तो उन्होंने कहा कि हम ये तो मानते हैं कि बोर्ड के अलावा कोई फैसला नहीं कर सकता, क्योंकि हम अपनी राय का इजहार करेंगे बाहर. बहुत कुछ गुफ्तगू हुई, लेकिन वो इससे नहीं, उन्होंने ये नहीं कहा कि पब्लिकली हम इसके खिलाफ जाहिर नहीं करेंगे. तो उस वक्त हमारे एक मेम्बर आलम कमाल फारूकी साहब ने तजवीज़ रखी कि हम काफ़ी देर हो गई है, तो चार आदमी सदर साहब,
जनरल सेक्रेटरी साहब और सेक्रेटरी खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब और मौलाना अरशद मदनी साहब, क्योंकि बार बार जमीयत का नाम ले रहे थे कि जमीयत के को हक है इस मसले पर राय देने का। इन चारों को अथराइज कर दिया गया कि आप लोग इस सिलसिले में जो मुनासिब फैसला हो कर दें। यहाँ से जाने के उस मीटिंग से जाने के बाद फिर उन्होंने इंटरव्यू दिया और फिर उन्होंने बोर्ड पर मुख्तलिफ कस्म के इल्ज़ाम भी लगाए और ये भी कहा कि बोर्ड तो नुमाइंदा बॉडी है नहीं, और ये भी कहा कि मैं बोर्ड में बिल्कुल नहीं रहना चाहता, मैं तो नया बोर्ड बनाऊंगा, शरीयत अप्लीकेशन बोर्ड या शरीयत प्रोटेक्शन बोर्ड। पुलिस सर ये बहरहाल ये सब इंटरव्यू उनके सबके तकरीबन मोबाइल्स पर आने लगे और लोगों ने उसको फॉरवर्ड किया और सब ने सुना। कल उनके खिलाफ जनरल बॉडी हाउस में कई मेम्बरान ने अपने गुस्से का इजहार किया, लेकिन ज़्यादा उस मामले को उससे नहीं कल कहा गया क्योंकि वो मौजूद उस वक्त नहीं थे, कल दिन भर वो नहीं आए। चुनाचे इन मेम्बरान इन चार लोगों ने जिनको ये मजाज किया गया था उन्होंने यूनानिमसली एक फैसला किया तजवीज़ और उसमें लिखा कि चूँकि ये मुस्तकिल बोर्ड के इस मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ पब्लिकली कह रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि हम अलग एक बोर्ड बनाएंगे और बोर्ड से अलहदगी का इजहार कर रहे हैं, लिहाजा बोर्ड उनकी अलहदगी को कबूल करता है और आज की तारीख से वो हमारे बोर्ड के मेंबर नहीं है। ये तजवीज़ पेश हुई हाउस में, हाउस ने उसको यूनानिमसली एक्सेप्ट किया, उनके एसोसिएशन को एक्सेप्ट किया। तो ये उनके बारे में हमारी तजवीज़ है जो हमारे हाउस ने आज अप्रूव की है। If anyone has met him, he has met him as individual capacity. I also met him in 2002. Was this regarding the resolution of the Babri Masjid issue? No, we have not never met him for having a resolution of Babri Masjid issue through him. But whoever has met, he has said that if you have any proposal, you must send it to the President and General Secretary of the Darussalam Board. He has not yet sent any resolution. This we had expressed yesterday also. In the General Secretary report also it is mentioned that no proposal has been sent either by Ravi Shankar ji or by any other Hindu religious leader. आपने कहा कि सेंटर का कोई दखल नहीं होना चाहिए ट्रिपल तलाक के मसले में शरिया में, लेकिन जो तलाके बिद्दत जो प्रैक्टिस है वो तो बड़े पैमाने पे होता रहेगा, तो कोई तो तरीका निकाला होगा आपने, काजियों पे पाबंदी कैसे लगाई जा सकती है, कोई अमेंडमेंट या कोई ऐसा तरीका जिससे इस प्रैक्टिस पर रोक लगाई जा सके, ये गैर इस्लामिक भी है आपके हिसाब से? तो हाँ जी हाँ, एक साथ तीन तलाक देना जी इस्लाम में बहुत ही नापसंदीदा है, गुनाह है और इसको बोर्ड रोकने की कई कोशिशें कर रहा है। एक तो बोर्ड ने जो अपना निकाहनामा बनाया है उसमें अहद लिया है मर्द से कि वो एक साथ अपनी बीवी को तीन तलाक नहीं देगा। दूसरे बड़े पैमाने पर मस्जिद मस्जिद समाज सुधार की तहरीक चलाई जा रही है, आज ख़ास तौर पर उसका प्रोग्राम बनाया गया है कि हर जगह हर बिरादरी में हर मस्जिद में लोगों को यह बात समझाई जाए कि वो तीन तलाक देने से अपने आप को बचें। तीसरे एक प्रपोज़ल हमारे यहाँ यह तय हुआ है कि जिन नौजवानों की शादी होने वाली हो या हाल ही में हुई हो उनके लिए ऐसे प्रोग्राम रखे जाएं कि वो निकाह के बाद की ज़िंदगी किस तरह गुजारें, किस तरह तलाक से अपने आप को बचाएं, किस तरह उससे बचें। इसके अलावा आपको मालूम होगा कि बोर्ड ने इससे पहले ये बात कही थी कि जो लोग तीन तलाक दें समाजी तौर पर उन पर सज़ा दी जाए। कानून के ज़रिए सज़ा देने से इसमें औरतों को नुकसान होगा क्योंकि लोग बजाय तलाक देने के औरत को लटका कर रखेंगे, न तलाक देंगे और न उनके हकूक़ अदा करेंगे। तो इसलिए समाजी दबाव के ज़रिए उनको इससे रोका जाए, उनका बायकाट किया जाए और जो ऐसी मुतल्लिका औरत है उसको मदद दिलाई जाए। तो ये मुख्तलिफ कोशिशें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड
तीन तलाक को रोकने के लिए कर रहा है। सर नाउ माय माय क्वेश्चन, एक मिनट, बोलिए मैडम, उमा सुधीर बोलिए। ओके, टू थिंग्स। वन, इन रीसेंट डेज वाज देयर एनीवन ऑथराइज्ड ऑन बिहाफ ऑफ द बोर्ड टू टॉक फॉर एन आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ऑन द बाबरी लैंड डिस्प्यूट? एंड सेकंड, मॉडल निकाहनामा की जो बात हुई थी, क्या उस पे कोई चर्चा हुई? क्या ऐसा कोई, हैव यू ब्रॉट आउट एनीथिंग लाइक अ मॉडल निकाहनामा? द बोर्ड हैड नेवर नॉट ऑथराइज्ड एनीवन बिकॉज़ द बोर्ड हैड कैटेगोरिकली डिसाइडेड इन इट्स मीटिंग हेल्ड इन अप्रैल 2017 एट लखनऊ that there is no possibility of any kind of settlement by negotiation, and therefore the issue should be resolved by adjudication by the Supreme Court. This decision was taken by the board in April 2017 itself. Repeatedly, all the time this decision has been taken, but lastly into April. So therefore there was no question of authorizing anyone, any member of the board to meet anyone regarding the negotiation. Are you suspecting any conspiracy in this kind of a thing coming up just a day before your meeting started? I think so. We have answered enough on one Maulana. There are eminent Maulanas over here. If there is any different question to ask, please ask. Because okay, Prasad Sahab, boliye. Hamare ek baat main vaazeh kar dun. मॉडर्न निकाहनामा ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का पहले से बना हुआ है और उसमें औरतों के हकूक़ का ख़ास ख्याल रखा गया है, औरतों के राइट्स का। और बोर्ड अलबत्ता इस वक्त ये कोशिश कर रहा है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों में उसका चलन हो जाए। इस बार भी हमारे मुख्तलिफ मेंबरान ने यह बात कही कि हम उस मॉडल निकाहनामे को अपनी रियासतों में, अपने स्टेट में ज़्यादा से ज़्यादा चलाएंगे और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उससे हमारी बहनों को फायदा होगा। सर माय क्वेश्चन, एक मिनट, आई विल कम टू यू मिस्टर कृष्णा, लेट मिस्टर प्रसाद फ्रॉम जी टीवी से। हाँ, सामने आइए प्रसाद साहब, आपका प्रसाद लेने सामने आना। हाँ बोल। ओके, तो क्या एक सलमान नदवी है या नहीं? प्रसाद साहब, इसमें हो गया, इसमें हो गया, बस उस पर रिपीट मत करिए, हम दोबारा से सवाल नहीं करेंगे, हो गया। मुसलमानों में और नहीं, ठहरिए, कोई मुसलमान है कि ये जो सपोर्ट? नहीं, जलाली साहब जवाब नहीं देंगे सर। मैं आपको बोल रहा हूँ, जलाली साहब जवाब नहीं देंगे। मैं जिसको पूछूंगा वो सवाल पूछेंगे, जवाब देंगे, नहीं देंगे। नहीं, बोलिए। इसमें और कई मुसलमान है जो ऐसी राय रखते हैं कि नो मंदिर वहाँ पे बने? देखिए, तमाम मुसलमान इस पर मुत्तफिक है कि जो जगह एक दफा मस्जिद बन जाए उसको फिर मंदिर के लिए या किसी दूसरी इबादतगाह के लिए नहीं दिया जा सकता। ना हम इसको सही समझते हैं कि किसी कोई मंदिर हम लेकर मस्जिद बना लें, और न हमारे यहाँ इसकी गुंजाइश है कि हम मस्जिद किसी को दे दें मंदिर बनाने के लिए। ये मुसलमानों के तमाम मकातिब फ़िक्र की मुत्तफ़िक अलैह राय, और पूरे हिंदुस्तान के उलमा, बल्कि हिंदुस्तान से बाहर के उलमा, इसमें कोई अख्तलाफ नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं। My question is from Madam Asma Zahra, के जिस तरह से पूरे हिंदुस्तान के अलग अलग रियासतों में औरतों ने एहतजाजात दर्ज करवाए और मुजाहरे किए, यानी तीन तलाक के खिलाफ जो बिल पेश किया गया उसके खिलाफ, तो इस दफा तीन दिन का जो ये मुकम्मल प्रोग्राम हुआ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का, इसके जरिए क्या स्ट्रेटेजी तैयार हुई? औरतें किस तरह मुजाहरा करेंगी और एहतजाज दर्ज करवाएंगी और राज्यसभा में बिल को रोकने की कोशिश की जाएगी? द बिल इज टोटली डिफेक्टिव एंड द वुमेन हैव सेड दैट इट इज गोइंग टू हार्म देयर राइट्स, इट इज गोइंग टू पुट देम इन वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन। वी हैड वुमेन कमिंग फ्रॉम मोर देन 22 स्टेट्स हियर, all the delegates members have said that we need to go meet the state women commissions as we had met the national women commission, the governors, to convey our feelings on the hurt sentiments on the remarks by the president, also the MLAs, MPs, whoever who are in the power, all the opposition parties. At the same time the women need to show that they do not want this bill, it's very harmful for them. So in each state they will have a different strategy, it's not a
you know, a planned program. At least everyone will try in their democratic, within the democratic. Sir, my question. My question is to Mr. Kamal Faruqi, sir. Sir, did you meet Sri Sri last year, November, in Delhi? Because at Indraprastha Hotel in Delhi at 7 a.m., there was a registered entry that you didn't meet him. But you said that you didn't meet, you told the board that you didn't meet him at all. It was wrong. I never met Indraprastha, I never went to Indraprastha. But there is a registered entry, sir, that you didn't meet him. That's absolutely wrong. I have never met in Indraprastha. But there is a registered entry, sir. देखिए ये बात बिल्कुल गलत है. तमाम मकातिब फिक्ह का इस पर इत्तेफाक है कि मस्जिद हमेशा के लिए मस्जिद है. हम्बली मसलक में भी असल राय यही है. उसमें बाज़ लोगों की राय यह है कि अगर कोई मस्जिद वीरान हो गई, वहाँ पर से इंसानी आबादियाँ ख़त्म हो गई, लोग हैं ही नहीं कि अगर वहाँ मस्जिद हो तो लोग नमाज़ पढ़ सकें, तो ऐसी शक्ल में वो मस्जिद मस्जिद बाकी नहीं रहती है. ये राय है. मुसलमान आप पूरी बात सुन लीजिए, लेकिन आप जानते हैं कि अयोध्या शहर में मुसलमान हैं, 5,000 मुसलमान हैं, और जिस दिन मूर्ति रखी गई उस दिन रात तक भी वहाँ नमाज होती रही है. तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि वहाँ मुसलमान नहीं है. हाँ बोलिए, आप बोलिए शुजाउद्दीन. देखिए, मौलाना कल्ब सादिक ने अपने बयान से रुजू कर लिया था. उन्होंने बयान दिया और बाद में उन्होंने अपने बयान से बाज़ाब्ता बोर्ड के इजलास में तमाम लोगों के सामने भोपाल के इजलास में रुजू कर लिया. मेरे पॉल बोलिए, सेंट पॉल, सेंट पॉल बोलिए. सर, इट्स अ नोन फैक्ट दैट सलमान नदवी इज अ पॉपुलर एंड पावरफुल मेंबर ऑफ. व्हाई रिपीटिंग कीप ऑन? नो, यू आंसर. नो, वी विल नॉट आंसर. जस्ट वन क्वेश्चन सर. नो, वी विल नॉट आंसर ऑन अ क्वेश्चन व्हिच हैज ऑलरेडी बीन आंसर्ड. दिस इज रिगार्डिंग द बोर्ड. आई एक्सेप्ट योर राइट, बट वी आल्सो हैव अ राइट दैट वी विल नॉट कीप ऑन रिपीटिंग व्हाट वी ऑलरेडी आंसर्ड. सो विल इट लीड टू द वीकनिंग ऑफ द बोर्ड इज द ओनली क्वेश्चन, बिकॉज़ ही इज अ पावरफुल एंड पॉपुलर मेंबर. विल इट लीड टू द वीकनिंग? व्हाई डोंट यू कम टुनाइट एंड सी? No, Paul, you should come tonight and see. You should come tonight and see and wait for some time. Okay. एक सवाल मेरा ये है आपसे, और शुक्रिया कि मुझे मौका दिया आपने, काफी मशक्कत के बाद मौका मिल गया. सवाल मेरा ये है कि मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, पर मुद्दा यहाँ पर ये उठ रहा है कि क्या बोर्ड में कुछ लोग बोर्ड को हाईजैक करने की कोशिश कर रहे हैं, बगैर नाम भी पूछ रहा हूँ. और चूंकि नाम सामने आ रहे हैं, तो आपने जो शुरू में कहा रेजोल्यूशन में बात यह है कि बोर्ड एकता बनाने की कोशिश करेगा और बोर्ड में कोई डिफरेंस होगा तो डिफरेंस को सुलझाया जाएगा, तो जो आखिरकार उस पर अमल क्यों नहीं किया जा रहा? और तीन नाम सामने आए हैं और इशारा किया गया है ओवैसी साहब के नाम पर. मेरी बात सुन लीजिए. मैं ऑल इंडिया मुस्लिम प्रेस लॉ बोर्ड का जनरल सेक्रेटरी के बाद सबसे सीनियर सेक्रेटरी हूँ. मैं आपसे साफ साफ बताना चाहता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है कि कुछ लोगों ने बोर्ड को हाईजैक कर लिया. आप समझ सकते हैं कि इस प्लेटफार्म पर मुसलमानों के तमाम मकातिब फिक्र हैं, मुसलमानों की तमाम तंजीमें हैं, मुल्क के बड़े उलमा हैं, माहिर कानूनदान हैं. आप सोचिए, क्या इन हजरात को हाईजैक किया जा सकता है? क्या ये आवाम हैं, नासमझ लोग हैं कि कुछ लोग इनको हाईजैक कर लेंगे? ये बिल्कुल गलत है. ये बोर्ड को बदनाम करने की कोशिश है. मैडम आप पूछिए, चलिए. मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब आप कह रहे हैं कि तलाक, तीन तलाक इस्लाम में नहीं है, गुनाह है, ठीक है, तीन तलाक तलाक नहीं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि वी वर कॉट नैपिंग, बोर्ड वॉज कॉट नैपिंग अपनी अवेयरनेस प्रोग्राम्स में, वो बता नहीं पाए और गवर्नमेंट ने, चाहे कॉन्स्पिरेसी कही है, वोट बैंक, वॉट एवर इट इज, उन्होंने हाईलाइट कर दिया और आप उस पर पहले काम बराबर कर नहीं पाए, ऐसा कुछ है क्या? दूसरा पार्ट ये है कि अब औरतों के लिए क्या फंड्स आप रख रहे हैं? कब तक की औरतें जिनका ऑलरेडी ऐसा हो चुका है तलाक, आप एड्रेस करेंगे? आप बोलिए, बिस्मिल्लाह.
to be very short, we were not caught napping. The board is active since last 46 years. The board had held very big, large conferences, conventions on important issues related to women. This issue has been raked up by the media. The divorce rate is the least in the Muslim community. The board has also started a helpline. Many women are approaching the helpline. Most of the marital disputes are need counseling, reconciliation. So there was discussions about these counseling centers. We have been active before. We are active now. And we are concerned about the community. And it is a blame on the board. But all the Jamaats work sincerely in the social and the reform works in the community. All the Jamaats are on the board. सर हाजी महबूब साहब ने भी श्री श्री रविशंकर के एफर्ट को और श्री श्री रविशंकर को अपना सपोर्ट एक्सटेंड किया है पिटिशनर अयोध्या मसले पे उनकी सपोर्ट को बार बार हालांकि बोर्ड उनको श्री श्री रविशंकर के प्रयास को बिल्कुल किनारे करती है उनको पार्टी नहीं मानती बट कई सारे मेंबर्स और कई सारे लोग हैं इम्पोर्टेंट कम्युनिटी के लोग हैं वो उनसे मिल रहे हैं इस पूरे एफर्ट को कैसे देखते हैं हाजी महबूब साहब का खत मैंने वही साहब के मोबाइल में किसी ने भेज दिया था उनसे मेरी कल ही बात हुई उन्होंने कहा गौतम साहब उनके सेक्रेटरी जो आए थे उनसे उन्होंने वाजह तौर पर कह दिया था कि हम बाबरी मस्जिद की ज़मीन पर कोई बातचीत नहीं आपसे करना चाहते हैं लेकिन अगर आप कोई कोशिश कर रहे हैं मसले हल करवाने की तो हम उसमें आपके साथ देंगे लेकिन इस पर नहीं देंगे कि बाबरी मस्जिद की ज़मीन का कुछ और इस्तेमाल हो मस्जिद के अलावा अब यह उनका बयान है और कल परसों में लखनऊ पहुँच के आप चाहेंगे तो बयान अखबारों में आ जाए मासूम साहब बोलिए जिलानी साहब मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ कि मुस्लिम मसला बोर्ड ने बहुत इम्पोर्टेंट इशू आसार कदीमा की मसाजिद का अपने हाथ में लिया था कि मुल्क में हज़ारों आसार कदीमा की मस्जिदें हैं जो जिनका तकद्दस पामाल किया जा रहा है और गवर्नमेंट के नाजायज़ कब्जे में है क्या उसमें कोई प्रोग्रेस हुई है और क्या मुस्लिम मसला बोर्ड उन मस्जिदों को आसार कदीमा के नाजायज़ तसल्लुस से आज़ाद कराने के लिए कोई पेशकदमी कर रहा है देखिए ये बोर्ड के सामने एक तजवीज़ आई थी हमारे साथी हैं अदीब साहब उन्होंने कहा कि बोर्ड अगर कोई इस पर कदम उठाएगा तो गवर्नमेंट उस वक्त सुनेगी ये बात है उनकी मनमोहन सिंह से हुई थी तो बोर्ड ने एक कमेटी बनाई थी दिल्ली की सतह पर पूरे मुल्क की सतह पर नहीं दिल्ली की सतह पर जो मसाजिद हुकूमत के कब्ज़े में हैं उनकी फहरिस्त और उनकी तफसीलात बनाई जाए फहरिस्त बन गई उसके बाद ये हुआ क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट की जाए इस बीच में मनमोहन सिंह की सरकार चली गई अब मोदी साहब के वहाँ तो बोर्ड का जो खत गया उसका तो कोई जवाब ही आज तक नहीं आया तो इसलिए वो कमेटी की रिपोर्ट अभी मुकम्मल नहीं हुई है कल हमारी जनरल सेक्रेटरी के रिपोर्ट में बात लिखा हुआ है वो अब जल्दी जब वो आ जाएगी तो उस पर कानूनी कार्रवाई बोर्ड सोच रहा है हुकूमत से तो कोई उम्मीद है नहीं तिवारी साहब बोलिए जिसमें ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के प्रवक्ता जो है रमानी साहब वो कह रहे हैं कि मैं आरएसएस के कैंपों में जाता हूँ क्या इस तरह के वीडियो की क्या ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस तरह की वीडियो सामने आने के बाद क्या उनके खिलाफ जांच करेगा या कोई कार्रवाई करेगा एक तरफा बिना नोटिस के नहीं ये वीडियो मॉर्फ भी हो सकता है क्या मालूम सच्चा है नहीं है वो नहीं मालूम वो तो आप भाई आप यहाँ पर जो हजरात मौजूद हैं आप पर्सनल लॉ बोर्ड से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप जरूर पूछिए ये पर्सनल लॉ बोर्ड से रिलेटेड नहीं है आपके सामने हम जो बातें शुरू में प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टेटमेंट में जो हजरत मौलाना उमरैन साहब और कमाल फारूक साहब रखी वो पूरी पर्टिनेंट है इस क्वेश्चन के ताल्लुक से आप कंसर्न पर्सन से पूछिए अफसर साहब पूछिए बाबरी मस्जिद पे हुकूमत ने 1986 में फिर हुकूमत ने कब्जा किया और एक मखसूस ग्रुप को दे दिया ये कानूनी लड़ाई नहीं है तो क्यों नहीं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये ऐलान करे कि ये मस्जिद है और हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं और कानूनी लड़ाई से नहीं, आपकी इतला गलत है कब्जा हुकूमत ने नहीं किया कुछ लोगों ने 22 दिसंबर की रात में जबरिया घुसकर उसमें मूर्ति रख दी रामचंद्र जी की और उसके बाद दरोगा ने जो अयोध्या थाने का दरोगा था उसने माता प्रसाद की इतला पर रिपोर्ट दर्ज कराई उसमें लिखा है कि नाम दिए चार पांच का अभय रामदास और फला फला और 50-60 दीगर लोगों ने रात में मस्जिद में दाखिल होकर
मूर्तियाँ रखकर मस्जिद को नापाक किया, ये रिपोर्ट है, गवर्नमेंट का नुमाइंदा तो वो है जो उसने कहा कि ये नापाक हरकत की है। फिर मजिस्ट्रेट ने उस रिपोर्ट पर मस्जिद को अटैच कर लिया 29 दिसंबर 1949 को, और मजिस्ट्रेट ने रिसीवर अपॉइंट कर दिया 5 जनवरी 1950 को, रिसीवर ने चार्ज ले लिया। 16 जनवरी का जो मुकदमा दाखिल होता है उस पर गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने और एसपी ने ये अपना बयान तहरीर दाखिल किया है कि ये इमारत कभी भी राम मंदिर नहीं रही है, ये हमेशा मस्जिद के तौर पर इस्तेमाल हुई है। तो गवर्नमेंट तो हमारे साथ थी उस वक्त, कुछ लोगों ने किया हरकत ये, लेकिन अब जाहिर है कि अगर कोई ऐसी हरकत होगी, अंदेशा होगा नक्श अमन का, तो धारा 145 CRPC में उसको टेस्ट किया जाएगा। और गवर्नमेंट ने तो हमारे फेवर में लिखा है, उस वक्त की गवर्नमेंट ने 1950 और 1951 में जो गवर्नमेंट के दो मुकदमों में बयान तहरीरें आए हैं उसके पैरा 13-14 में ये बात साफ लिखी हुई है कि ये इमारत मस्जिद है, हमेशा मुसलमानों ने इसमें नमाज अदा की है, यह कभी मंदिर के तौर पर इस्तेमाल नहीं हुई, चोरी से कुछ लोगों ने इसमें मूर्तियां रख दी है, ये सब उसमें लिखा हुआ है। और 2010 के जजमेंट में उसको माना गया है कि हाँ ये मूर्तियां 22/23/1949 को रखी गई थी। सर एक सवाल, मेरा सवाल सेक्रेटरी साहब से है, जो मौजूदा बिल लोकसभा में मंजूर किया गया है उससे औरत का हक के तलाक भी सलब होता है, तो क्या आपका वुमेन विंग जो है इसको चैलेंज करेगा अदालत में? देखिए हम तो पहले ये कोशिश कर रहे हैं कि राज्यसभा से यह कानून पास नहीं हो, और आज भी बोर्ड ने गवर्नमेंट से यही मुतालबा किया है कि इसको पास नहीं कराया जाए। लेकिन ये एक हकीकत है कि यह कानून औरतों के लिए भी बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि कानून में ये बात कही गई है कि 3 तलाक और उसके मुमासिल कोई भी ऐसी तलाक जिसके बाद लौटाने की गुंजाइश नहीं रहे, रजत की गुंजाइश नहीं रहे, वो सारी तलाक़ें उन पर पाबंदी होगी और वो बेअसर होगी। तो औरतें जो खुला हासिल करती हैं अपने शौहर से वो भी तलाक़ बाइन होती है, तो वो भी इसके दायरे में आ जाएगी, और भी कई चीज़ें हैं इसमें, लेकिन ये एक बुनियादी चीज़ है कि औरत जैसे मुस्लिम कम्यूनिटी में अगर शौहर और बीवी दोनों चाहें रिश्ते को ख़त्म करना तो बहुत आसानी से ख़त्म कर लेते हैं, और आम तौर पर इसका तकाजा औरतों की तरफ से होता है, तो अगर ये कानून इसी तरह पास हुआ तो इसमें औरतों को बहुत नुकसान पहुंचेगा। औरतों की ये चैलेंज नजर का छोड़िए, मेरा दो सवाल है, पहला सवाल है, दोनों एक ही सवाल, एक उसने एक, अब आपकी काबिलियत पे एक ही पूछना जी। ये तो हमारा ये बोलिए कोर्ट के ऊपर नाम का पूरा डोमिनेशन है, साउथ वाले हर वक्त जो कॉपरेट कर रहे हैं, लेकिन साउथ को बराबर मैं कहाँ से हूँ मतलब आप इल्जाम में लगा दिए मेरे पे, अरे छोड़ो जी ये कहाँ जा रहे, छोड़ा ध्यान है, मैं यहाँ से हूँ, छोड़ो। चलिए अब आप हमारे वो भाई साहब पूछे, देखिए हमारे लीगल कमेटी के कन्वीनर यूसुफ आतिम मुशाला साहब है, सीनियर एडवोकेट है बॉम्बे हाई कोर्ट के, कल तक वो यहाँ मौजूद थे, उन्होंने अपनी वाजह राय दी है कि अगर बिल इस शक्ल में पास हो जाएगा तो हमें पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से सेटिसफाइड होगा। तो अभी बोर्ड ने फॉर्मली नहीं रिजॉल्व किया है, लेकिन हमने उसको एग्जामिन कर रखा है। मैं उसामुद्दीन मुनसिफ टीवी से हूँ। कल सलमान नदवी साहब ने ये भी कहा कि सुन्नी वक्फ बोर्ड उनके साथ है, तो सुन्नी वक्फ बोर्ड देखिए हो गया, प्लीज आप सर वो मसला हो गया हमारे आर्गुमेंट पूछ लिया। शरीयत से मुतालिक मुख्तलिफ अदालतों में मुकदमा चल रहे हैं, उसके अलावा बाबरी मस्जिद का मुकदमा है, तो यात्रा की तकमील के लिए फंड्स के लिए ऐसा करेंगे आप आवाम से रुजू होंगे? नहीं, फंड की तो इंशाल्लाह ताला कोई कमी नहीं होगी, जरूरत पड़ी तो आपके घर पे आ जाएंगे हम, डोंट वरी आपके घर पे आ जाएंगे, क्यों फिक्र, आप मस्जिद आपकी भी है सबकी है। सर ठीक है, मुंसिपलिटी का कोई सवाल नहीं, मैं वो छोड़ दिया हूं। मैं दूसरा सवाल है कि इन सब के बावजूद अगर हुकूमत लोकसभा राज्यसभा में भी बिल पास हो जाता है और जो का तुम मौकफ के साथ पास होता है उसके बाद उसमें पर्सनल लॉ बोर्ड क्या करेगा? अभी जिलानी साहब सवाल को बोल दिया आपको, हाँ अजीज साहब जर्नलिस्ट ने, चलिए अब आखिरी सवाल है ये, इसके बाद खत्म हो जाएगा, नहीं जो नहीं पूछे और पूछना मॉडलिंग का नाम है तो क्लैरिफिकेशन चाहिए मुझे।
जो क्लॉज है कि मैं तीन तलाक नहीं दूंगा वो ऐड हो रहा है और इम्प्लीमेंट होगा सर रोकने के लिए, क्या है वो सर? जी हाँ, वो तो उसमें ऐड हो चुका है और सुप्रीम कोर्ट में केस के दौरान हम लोगों ने उसकी नकल सुप्रीम कोर्ट में दाखिल भी की है, वो उसमें शामिल हो चुका है। हमारी वेबसाइट पर है मौजूद, वो हमारी वेबसाइट पे 10-15 साल से। जी आप चलिए सर, बंद करना है, शुक्रिया।